20% for this 20%, why I should be sparing the people or encashing the people or wasting for publicity? Got my point? You are from Bombay, right? Bombay, if I give an example, what is the revenue when the real films has been used to be released normally? Normally, summer vacations. Summer vacation, no films, right? Then August 15, no films. Ganpati Chaturthi, no films, right? Then August 15 हो गया, गणपति चतुर्थी हो गया, और अनदर गणपति चतुर्थी, देर विल इफ यू गो टू द न्यूज न्यूज ऑफ लोकल न्यूज पेपर ऑफ बॉम्बे, द टोटल व्हाट इज कॉल्ड साइज ऑफ गणपति इज ओनली 4 फीट. द गवर्नमेंट गवर्नमेंट हैज डिक्लेयर्ड दिस. No processions, right? When a small occasion, when a small occasion of Ganpati has been became a worst condition for the people, which is a realistic festival of Maharashtra, right? You're right. How can we prefer a film can be released in the Ganapati festival? Indoor Videshi. I'm telling the reality with position. Right now. Right? August 15th. I will tell you one example. We wanted to have a very good event called I Stand for the Nation, right? I Stand for the Nation. Publicly, it is something like awareness in the people of the unity and diversity, saying that we are from India and we have COVID go out, COVID go away on August 15th. We went to the local administration to give a small our capacity of 25 to 30 people, 100 people, so who can sing the national anthem. In the favor of I Stand for the Nation and COVID-19. The local administration has not given us a time and a place. They said, if you want I Stand for the Nation event, you play from the by Zoom or by phone, but nobody should leave the house on August 15th. You know, August 15th, there will be lockdown. We are unable. I will give another example. We also do not know how our honorable Prime Minister will host the flight on August 15th at Red Fort. Things are not clear. A simple function of August 15th, I'm telling. It is only how many days are left? 1 month, 10 days. In 1 month, 10 days, you are not so clear that how our honorable Prime Minister will hold the flag at the Red Fort. How you can justify a film which will be released in August 15th will be running fast? You're right. You even don't know how, what is the protocol the Ministry of Health will be giving. How a Prime Minister will be in public without the mask when the Kerala, one more point, very good question here. You know what is the total lockdown facilitation by Kerala government? No. It is 1 year. Really? Right? 1 year, everybody who will be coming from Kerala has to upload themselves, their details through the website. They will be filling a mask. They will be having a
Quarantine. Valentine, everything was there. So June, July 2021, up to July 2021, up to today, how the films will be shot in Kerala? How the film industry at the Kerala will work it? Impossible. Right. You are getting my point. This is July 2021. What will the film industry there? I am not talking about the release. Release you keep afloat. I am talking about the film shootings. Production. In Telugu industry, some people have taken the risk. But in the second day, the film shooting has been stopped. The reason is, makeup people and everybody will be having a PPE kit. But how you can plan a PPE kit with a hero and heroine? Right? Yeah, right. Vigneshwar, there is one, I will show one of the biggest joke. Yesterday I have seen it. There is some mythological in Bombay, mythological production is going on. Right. Mythological production on Lord Ganesha. Yes. Something and Parvati or something is such. Akanksha Puri, I think. I see. So I have just seen her Twitter. The makeup, she is doing a very good makeup with a makeup and having a PPE kits. Yes. How you can, it is not an, it is something called any person is coming from other planet and doing the makeup. Wearing the PPE kits like is like this, astronauts. Yeah. Astronauts doing the makeup. It's something like that. Yeah. So this is the situation. These are the situations which we are having planning. Scary. Situation is scary. Another basic point I will tell you. There is one more what you are asking what I have learned. Sir, I will give a small mathematical equation to you, right? Yeah. You will get the answer. Suppose today you brought 10,000 rupees in your pocket. Yeah. 3,000 rupees you have spent it. Yeah. 5,000 rupees you have given to Ahuja ji, right? Okay. How much it is left? How many amount is left? 2,000. Right? Yeah. I will give another way. Total number of in your area, it is only an example. So there are about 5,000 people who have been affected by COVID-19. Yeah. 3,000 to about 400 people died. Yeah. It is 4,600. Yeah. Total cured is 2,000. Yeah. How many will be left? It will be 2,000 plus, right? You are right. Why the people are saying, why the government is saying 5,000? Those who have been recovered, they are also being counted. Why they are counting it? Mistake. Are they, it is a mistake or not? It's a mistake. Is a blunder, not a mistake. And media is not questioning. Brother, it is not a mistake. It's a blunder. And the media is not asking. Media is saying more. Bombay mein COVID-19 ka bar raha hai. Something they use the word called typical word. Breaking news. No, not breaking news. There's a word called, it's intensifying the rise of COVID-19 in Bombay.
Is it not an psychological fear which has been creating in the people? You are right. I am a member of International Human Rights Organization. I am asking the same question. But yesterday, when health person has came to me, whether you want to, in your 4 days, one person is affected from corona, whether you want to check, I said no. Then why, she asked why. I said, the mask which you are wearing are standard masks. The health person said no. We are buying from in the market. I said, where is the gloves? The government is not providing the gloves. Then where is the sanitizer? What is the percentage of sanitizers you are using? But we don't know. Then we are not, even you don't know anything else, why you are asking to check me up? I will go there. They will check, they will say you are positive. Okay. Why? Because they want to throw me in the private hospitals. Not in the government hospital, private hospitals. And private hospitals also have a what is called a price list. The government has given price list. So there is an menu card. There is a menu card. You can see in hotels, there is a menu card. You can see in restaurants, there is a menu card. Here, there are hospitals of menu card. I will give a very typical answer, a typical thing which is happening right now. You are asking the question, what I have learned. It is that corona is not a pandemic disease. Okay? Yeah. Corona 19 is a corporate disease. I see. Because as per the government norms, it is saying that on 15th, the vaccine will be coming, right? You're right. To come into the market, vaccine, how much it will take time? If it comes on 15th, if. I think with one syringe and one bottle, I think during the August 15th, our Honorable Prime Minister will show India successful to get the vaccine. There is one of the topic which he will show in his speech. Achievement. Right. Achievement. Wonderful word. Achievement. Thereafter, how much it will come to the market, how long it will come to the market? 2 months, right? Yes, yes. That is August, September, October. To everybody coming the vaccine, ghar mein vaccine dalo, yojana. If they start it will be December. Yeah. Until then, there will be lockdowns. You're right. Lock, unlock, lock, unlock. It is very ridiculous. In unlock 2.0, there is a lockdown in some of the states. If the new lock is being put, the old lock is removed. When was the lockdown? When there is a lockdown 5, there was no unlock. But when there is an unlock, there is no lockdown. Huh? You forget what you are unlocking and what you are locking. May Allah unlocking your mind, unlocking the circumstances. You have fixed up, you have unlocked it. See, bhaiya, humko jeena hai to jiyenge, mare to mare. Live with the situation. Abhi jo hai na, you have to do one thing. You have to study Bhagavad Gita right now. What is this? Is जीने वाला जो जिया है जन्म लिया उसको मरना ही है जो मरना है उसको जीना ही है वो ना I
I think I'm telling a fact. Yeah. Satire, it is a big satire. Oh, right. There is one more joke. In West Bengal, our Honorable Chief Minister, she's very, very intelligent. She gave a statement that you have in some months back, and you can check the newspaper, that you have to think as a corona, as a pillow, and you have to sleep with that. I see. Yes. This statement is not my statement, her statement. But today, the whole Bengal, some of the areas are locked down. Why? Another thing, the biggest disaster is, Sonu Sood has done in your Bombay a very good job. Ajay Devgan has done a very good job. There are many celebrities who are about 20 to 25% of celebrities are doing very good job. Okay? Yeah. But what about others? What this INOS is doing, what this PVP is doing, what PVR is doing, what other multiplexes are doing for COVID-19? I think they are buying sanitizers for releasing the movies. I'm not seeing is there are some people are doing it, but I'm saying now the maximum of, I should not blame everybody. They are also great people, but here we are not in a position to survive. Difficult. Industry is not in a position to survive back. Reboot back. But there should be power to reboot. Power to reboot. Where is the power? It will die, reboot. And the people die. See? The government has given 20 lakh crores to reboot. See, what 20 lakhs will be done, sir? 20 or 25, I will give you one example. Some people have gone by Shramik Express to their places from Hyderabad, from Bombay, from Bandra, from blah blah. Okay? Yeah. The biggest problem is when they come back, recoming is going on, we'll be starting out. When they will be coming back, I am extremely sorry to say where they live and where there is earning in Bombay. And maximum killings have been seen by these people only. You're right. I'm very sorry, the situation is not a movies. It is totally business. SMEs, MSMEs, blah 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 blah. No, we are not in the position. We are not in the position. Yeah, we are not in the position. Are you in the position? Are you in the position to run the newspapers? Difficult, not. I'm asking the straight question to you. No. We have to agree it. That is a clear position. We have to agree it. That's all. We have to agree it. We have to agree the situation that we are leaving the life. There is a word called standstill. Status quo. Yeah. No change. No change. In overall economy, we can use, you can give a headline, Dhobi ka kutta na ghar ka na kaat ka. It is very wrong power, but we have to use this. Earlier you were worried about dog, now you are worried about dhobi. Yes, dhobi ko kutta. Na ghar ka na ghat ka. Nothing is happening. Yes.
every day, whether Ahuja ji or yourself, comes with a hope that you can do something, miracles. Business is to do miracles only, right? Yeah, we will get information from you. But there is no miracle. There is no Allahuddin right now. But knowledge and wisdom is there to share it. Yes. Well, you are taking a telephone interview. I think I have to take, everybody has to take your interviews with each other. And what you have learned, by what you have learned from past 3 months. That is a basic question. I am very, very sorry to say that it is a sincere question, and we are all having a very bitter experiences in this lockdown. You rightly explained by saying locking and unlocking confusion. Well, yeah, in one of the newspaper, in one of the column, by one of the, I have written, it is unlock 6 or unlock 2.0 or lockdown 6. I have given the article. And the day will be coming when anniversary will be together, unlocking and unlocking. Darwaja ko na to kholna thik se maloom hai ya band karna thik se maloom hai. Jisne khola hai wo band nahi kar sakta hai. Jisne band kiya hai wo khol nahi sakta hai. नहीं नहीं उनको खोलना भी नहीं मालूम है, बंद करना भी नहीं मालूम है. अब बाद में पता चल रहा है कि बंद करना खोल देना कुंडी ही नहीं डाला है वो. हमारे देश में कुंडी नहीं डाला गया है. कुंडी डालने के बाद ही ताला लगाया जाता है. कुंडी क्या है? जनता पर एक रोक कि आप बाहर जाओगे तो हड्डियां टूटेगी. मास्क नहीं पहनोगे तो आपको फाइन लगेगा. और हमारे देश में भाई साहब अभी तक तो लोगों को मास्क, किस तरह का मास्क पहना ये ही नहीं मालूम. तो मास्क क्या पहनेंगे? सही बात. किस तरह का सैनिटाइजर यूज करना मालूम नहीं मालूम. तो कौन सा सैनिटाइजर यूज करेंगे? किस तरह का पीपी किट्स लेना है वो आपको नहीं मालूम. तो आप क्या करेंगे भाई? कुछ भी हो, अगर हम स्टैंडर्ड भी बता भी दें, बाहर तो जाना पड़ेगा ना. जाना पड़ेगा. घर में तो नहीं आएगा ना. नहीं नहीं ये सरकार ने कह दिया एक फ्री पीपी योजना, फ्री मास्क योजना या फ्री सैनिटाइजर योजना तो नहीं है अभी तक. बराबर नहीं है ना. है आपको सरकार में कोई सरकार बोलता है फ्री पास की योजना है? नहीं है. अब ग्रामों को बोला जाता है आपको फ्री अन्न योजना. अब भैया इस बनी जान योजना गांवों को क्यों दे रहे हो यार? शहरों में दीजिए ना फ्री मास्क योजना. फ्री मास्क योजना, फ्री सैनिटाइजर योजना. एम्प्लॉयर हैज टू कीप पेइंग वेदर ही अर्न्स और नॉट. और दूसरा मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छी, मतलब बहुत मैं इसके खिलाफ हूँ. चैरिटी के बहुत अच्छे लोग हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, उनको मैं अपने अपने बधाई देता हूँ. नहीं, अपने दिलो दिमाग से उनको शुभकामनाएं देता हूँ. पर ऐसी चीज है कि जो लोग रोज स्लम्स में खाना दे रहे ना, राइट? मुझे उनको बहुत डर लगता है कि उनको कभी ना आना चाहे. डर लगता है मुझे. उसका रेजिस्टेंस पावर नहीं रहेगा. मुझे बहुत डर लगता है. मतलब उनका जो काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. IHR जो बांद्रा में है, जो हमारा ग्रुप है इंटरनेशनल ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन, ये भी आप रिकॉर्ड में रखिएगा. वो पिछले जितने दिन से ये लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है उस दिन से अब तक वो सबको खाना खिला रहे हैं. अच्छा.
रेड लाइट एरियाज में जाके भी खिलाए हैं। मैं उनको बहुत ही शुभकामनाएं देता हूँ और कहता हूँ आपने जो किया बहुत अच्छा काम किया, बट डर लगता है इतना आप कर रहे हो, आपको अगर आ जाए तो क्या होगा यार। सही बात। मैं दूसरी चीज बता रहा हूँ, बैंगलोर में मैंने मैं दूसरी ये जो सीखा मैं आपको बहुत बहुत ज्यादा बहुत कुछ सीखा हूँ, बहुत कुछ सीखा हूँ बैंगलोर में। चाहिए तो मैं उनका उनका नंबर भी दे दूंगा, आप उनका भी इंटरव्यू लीजिए। उनका नाम है रागिनी द्विवेदी। अच्छा। वो बेंगलोर की कन्नड़ की बहुत ही टॉप हीरोइन है। अच्छा। सरकार के साथ जाकर उन्होंने स्लम्स में माइग्रेंट्स जो होते हैं ना, माइग्रेंट्स जो हैं उनको मोबाइल टॉयलेट्स और मोबाइल बाथरूम्स दिए हैं। मोबाइल होते ना आपने देखा है ना कि मोबाइल टॉयलेट्स और मोबाइल रेस्टरूम बाथरूम्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं उस माइग्रेंट्स के लिए। ये तो बहुत अच्छा ना भाई, मैं तो शुभकामनाएं दिलो दिमाग से दे रहा हूँ कि ऐसी चीज होती है, ऐसी चीज होनी जरूरी है। मुझे बहुत अच्छा लगा क्यों कि आज सेलिब्रिटीज भी बाहर आके मानवता के लोग मानवता दृष्टि में काम कर रहे हैं। सोनू सूद साहब ने बहुत अच्छा काम किया, अमिताभ बच्चन जी ने बहुत अच्छा काम किया, अजय देवगन जी ने बहुत अच्छा काम किया। यहाँ चिरंजीवी है जो साउथ में है, सीसीसी कोरोना वो भी है चैरिटेबल सेंटर करके, उन्होंने हर जो वर्कर्स हैं फिल्म वर्कर्स हैं इनके लिए आज भी अन्नदान जा रहा है। अच्छा। मैं ये कह रहा हूँ कि बाहर आ गया, बाहर आ चुका है। इकोनॉमी जितना भी खराब हो ना, वो पैसा जो उन्होंने कमाए हैं उनको वो लोग इस तरह से डाल रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है। पर एक चीज सबसे ये लगती है कि जो अन्नदान रोज कर रहे हैं तभी उनको अगर हो जाएगा तो परिस्थिति क्या होगी। सही बात। घर का बड़ा आदमी जब दिलो दिमाग से लेकर काम कर रहा है, वो मास्क लेके जा रहा है, पहन के अन्नदान कर रहा है, अचानक उसको COVID-19 जैसी चीज आ जाती है, तो डॉक्टर जो कर रहे हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, कितने पुलिस ऑफिसर्स हैं बॉम्बे में जिन जो COVID-19 से मर चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। मैं तो बनना बहुत गलत बात बोलूंगा, शहीद हो चुके हैं, राइट? एक्चुअल हीरोज वही हैं। हेल्थ सेंटर हेल्थ वर्कर जो हैं जिनको ये भी नहीं मालूम है, घर घर जाके वो छानबीन कर रहे हैं, उनको क्या बोलेंगे आप? राष्ट्रपति ये है कि हमारे देश में, हमारा देश जो है ना, हमारे देश ने कोई चीज को, यहाँ हम समानता आ गई, वी हैव बिकेम इक्वल। यहाँ कोई एक्टर नहीं है, कोई कैरेक्टर नहीं है, कोई डॉक्टर नहीं है, सब बस कोरोना को हटाना है। फिर भी कहीं कहीं जगह पे वो आ रहा है या ला रहे हैं या आंकड़ा आ रहा है, नहीं मालूम। यहाँ मानो तब आ रही है। और जो मैं आपको बता रहा हूँ, हम लोग जो फुर्सत में बात कर रहे हैं ना, ये कोरोना ने हमसे सिखाया। ये नॉर्मल लाइफ अगर होता तो ना, मैं आपसे बात मिलता हूँ, हाँ बोल बोल, आई विल टॉक लेटर सर इन द मीटिंग। और जो मन की बात, वो मोदी जी की मन की बात नहीं, पर अपने मन की बात बता रहा हूँ। अनकॉन्शियस वो अपने मन की बात बता रहा हूँ।
मन की बात, जो मन की बात, अब तो मन की बात थोड़ा नॉर्मल टाइम में पूछेंगे तो नॉर्मल मोदी जी की मन की बात बोलेंगे लोग, पर जो अभी जो मन की बात है वो तो अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं कि कोरोना ने हमको क्या सिखाया। बहुत अच्छा अनुभव है, जिंदगी जिंदगी जीना सिखा दिया। जीना सिखा दिया है, एक लोगों से इज्जत से बात करना सिखा दिया है, धीरे धीरे बात करना सिखा दिया है, जितनी अकड़ है कम हो गई है लोगों की, राइट। पैसे की लिमिटेशन मालूम चली, लिमिटेशन ऑफ मनी वैल्यू हैज बीन। लिमिटेशन ऑफ द मनी, मनी मनी आएगा मनी जाएगा, बगल में रख दीजिए उसको, आदमी सुधरा कि नहीं सुधरा है, आदमी सुधरा है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं विजयवाड़ा में हूँ, मेरी सिस्टर हैदराबाद में है, इसी कोरोना में इसी लॉकडाउन में हमारी एक चाची का निधन हुआ है, सिर्फ हमारे एक चाचा जीवित है, मेरे पिताजी बोलिए, मेरे भाई, मेरे ताऊ है, सब बुजुर्ग है, वो एक बच्चे हैं, उनसे मिलने के लिए उत्सुकता हो रही है, तपन हो रहा है, वी आर वेटिंग वेरी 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 इनकम, वी वॉन्ट टू गो बट द सिचुएशन इज नॉट इन द फेवरेबल टू गो। यू आर राइट। इट इज ओनली 6 आवर्स, सिक्स आवर्स का है, गाड़ी पकड़ोगे ट्रेन पकड़ेंगे 6 घंटा, बस पकड़ेंगे 6 घंटा, कार में जाओगे 4.5 घंटा में, एक एक में निकल जाओगे, पर वो 4.5 घंटा मतलब एक फिल्म देखना, फिल्म देखना और इंटरवल तक देखना, मतलब 1.5 फिल्म देखने का चक्कर में वहां तक भी नहीं जा सक रहे हैं, तो समझ लीजिए कोरोना क्या समझ रहा है, कोरोना क्या सिखा रहा है। दूरियां नजदीकियां किया है, नजदीकों आदमियों को नजदीकों को बुलाया, यू गॉट माय पॉइंट। डर लगता है, मास्क पहन, अब क्या बोलते हैं, मुंह बंद करके रहो, बोलते थे ना हम लोग, वो प्रैक्टिकलिटी आ गया, मुंह बंद करके जा रहा, खुद से बात करो, मुंह बंद करके जाओ, ज्यादा बकवास मत करो, मुंह बंद करो, हो गया ना, बहुत ज्यादा बोलते हो, मुंह बंद करो, हो गया ना, अभी लोग हंसना भूल गए, अभी तो क्या, अभी हम सवेरे सवेरे निकल रहे थे, अब मन की बात ये बता रहा हूँ, नीचे हमारे सेक्रेटरी खड़े थे, मैंने बोला हाथ उठाया, पर वो भी हाथ उठाया, मैंने बोला नमस्कार, बोला आपने सुना नहीं क्या, बोला मुंह से क्या सुने दे रहा है, अभी कुछ भी नहीं सुने दे रहा, कितना आदमी हंस रहा, हंसना भी छुप गया है सर, वो एक कंटेंट हुआ था किसी ने, मास्क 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 ने हंसना भी छुपा दिया है, इससे ज्यादा क्या चाहिए, इंसान अगर है तो इंसान क्या है, इंसान तो हंसता है ना, एक एक सेंटेंस आया है पढ़ने में, नहीं नहीं सुनिए, लोगों ने ऐसा क्या गुनाह किया है कि सब लोग मुंह छुपा के जा रहे हैं, वो गाना है ना क्या, मत कम छुपा के जियो है ना, गाना है ना, मैं मास्क को नकाब बोलता हूँ, नकाब, अभी कभी मन्नाडे के गाना याद रहा था, वो पूरा याद नहीं आ रहा है, आपकी हिंदी बहुत अच्छी है, क्या करें सर, 25 साल हम एमपी में थे तो अच्छी हिंदी ही होगी ना, पढ़ाई वढ़ाई तो एमपी में हमने किया, तो आपका अधिकार है भाषा पर,
अधिकार भाई अपने अपना जो राष्ट्रभाषा में अधिकार नहीं होगा तो किस भाषा में रहेगा यार। पर हाँ ये बात सही कहते हैं कि लोग अपनी राष्ट्रभाषा को भूल चुके हैं, इंग्लिश बात कर रहे हैं, अंग्रेजी अंग्रेजी पर ज्यादा उनका कमांड बोला जाता है, तो बहुत ज्यादा कमांड उनको हिंदी बोलना नहीं आ रहा, ये बहुत बड़ी गलती चीज है। राइट, असल में क्या है, जो अंग्रेजी बोलता है वो सोचता है हिंदी में, बोलता है अंग्रेजी में। अब उसको उसको इसलिए तो इसलिए भगवान ने मुंह बंद कर दिया ना मास से। तो आपकी सारी बातें रिकॉर्ड हो रही हैं। बस रिकॉर्ड हो रही है तो गाली तो नहीं दे रहा हूँ मैं किसी को। हेलो, हाँ जी, मैं किसी को गाली तो नहीं दे रहा हूँ ना। नहीं नहीं मन की बात कह रहे हैं आप। मन की बात कह रहा हूँ, रिकॉर्ड होनी जरूरी है भाई। जब बात करें ऐसी वाणी बोलिए जाने आप कोई और उनको शीतल करे आप ऊँ शीतल हो। बचपन तो बड़े थे ना। कबीर का दोहा, सही है कि गलत है? बहुत बढ़िया है। ऐसी वाणी बोलिए जाने आप खोए और उनको शीतल गए आप ऊँ शीतल होए। आवाज आ रहा है भाई कबीर का दोहा, बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर, पंछी को चाना है छाया नहीं पल आ गया दूर। अरे यार बचपन में बड़े थे। कहाँ वो बचपन कहाँ, आजकल के ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार ही याद आ रहा दिनों, वो भी नहीं आ रहा। अरे दर्शन था उसमें, दर्शन था, दार्शनिक दार्शनिकता थी उसमें। निंदक न्यारे राखी आंगन कुटी बिछाए। निंदक न्यारे राखी आंगन कुटी छवाए। तुलसीदास, तुलसीदास है ना, ये भी कबीर का ही है। ये भी कबीर का है। अब देखिए कितनी अच्छी चीज बताई थी, दार्शनिक ना थी वो, दार्शनिकता कहाँ गई है आज। हम जो अभी दोहा पढ़ रहे हैं या दोहा बात कर रहे हैं या दोहा को देखिए, हमारे बीच में इंटरव्यू नहीं चल रहा, ये कह रहा है अपना वार्तालाप चल रहा है। वो वार्तालाप ही एक हम लोगों ने सीखा है, इस COVID-19 ने वार्तालाप सीखा है कि अपनी विचार को व्यक्त करने की या विचार को आप व्यक्त कीजिए और सुनने की भी कला दी है। कॉर्पोरेट बुद्धि नहीं है, यस सर, नो सर, व्हाट टू डू सर, हाउ टू डू सर नहीं है। वो निकल गया अभी के दार्शनिकता में लेते हुए हम अपनी छवि को, अपनी जो मानवता है बाहर आ रही है। मैंने आपको देखा नहीं, आपने मुझको देखा नहीं है। मैं अभी मेरे ख्याल से ये जूम होता ये भी नहीं होता, पर जब हम फोन में बात कर रहे हैं तो एक एक एक, एक भावना आ रही है, एक तारतम्य है। हाँ, तारतम्य है। क्या बोला आपने? तारतम्य, तारतम्य। हाँ हुआ कि नहीं हुआ? सिंक्रोनाइजेशन, ये सिंक्रोनाइजेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा? देखिए यही जो चीजें हैं, नथिंग इज इम्पोर्टेंट। अब देखिए मैंने बताया कितने लोगों ने अन्नदान किया है, कितने लोगों ने काम किया है, कितने लोगों बलिदान हो चुके हैं, कितने डॉक्टर्स बलिदान हो चुके हैं, कितने पुलिस अफसर बलिदान हो चुके हैं, कितने क्या कहते हैं नर्सेस बलिदान हो चुके हैं, सोशल वर्कर्स, इतने सोशल वर्कर बलिदान, उनको तो हम लोग श्रद्धांजलि देना है। ऐसी श्रद्धांजलि कि उनकी जो जो सेवा भाव है लोगों के सामने नहीं आने के लिए, उनकी उनको त्याग नहीं भूल सकती, वो अपने लिए नहीं जिए थे, दूसरों के लिए जिए थे। और दूसरा जो चीज, सबसे बड़ी चीज हम लोगों ने ये सीखा है, क्रिटिसाइज करना बंद करें तो अच्छा है।
क्योंकि कल को किसने देखा नहीं है, राइट? प्रेम बढ़ गया इसके लिए एक दूसरे के प्रति, वो प्रेम प्रेम जो मर गया था ना, अभी जागरूक जागरूक हो रहा है। प्रेम और आदर, दूसरी चीज मर गई थी आदर, आदर बढ़ गया। हम आप कह के बुला रहे हैं, मालूम है? मैं उस बदलाव को देखा हूँ। जो आदर की भावना, पहले आप शब्द का प्रयोग किया जाता था ना, और कुछ दिनों तक तुम हो गया ना, तो तुम गया भी, आप वापिस आ गए, वापिस आपसे आ गया, आप फिर से वापिस आ गया है। घर में टाइम से पहुंचने की जो भागम भाग थी, सवेरे सब काम खत्म हुआ घर पहुंचना है, पहले वो नहीं था कि या तो पब में जाते थे या क्लब में जाते थे या बार में जाते थे या गर्लफ्रेंड के साथ जाते थे भाई साहब लोग या बहन जी लोग, वो अभी बंद हो चुके हैं, सीधा घर पहुंच रहे हैं लोग। बैक टू द पवेलियन बोलते ना, बैक टू द पवेलियन हो चुका है अभी। तो लगता है आपको 6 बजे फिर कोई लोकल ट्रेन होगा, लैटरल से घर पहुंचना है। बॉम्बे में तो लोकल ट्रेन है, बगल में तो नहीं है, लोकल ट्रेन लेना है। अब लोकल, अब दूसरा जो चीज पंक्ति, ये जो होता है ना, उस स्क्वायर का मतलब जानते हैं? मैं एक दिन मैं किसी रेलवे स्टेशन गया था, ये एक ताजा एक छोटा सा इंस्पेक्शन था, मैं रेलवे स्टेशन गया था। वहाँ क्योंकि उस पहले दिन ये जो श्रमिक एक्सप्रेस था आ रहा था कहाँ से, न्यू दिल्ली से चेन्नई के लिए, तो उसके छोटे इंस्पेक्शन के लिए मैं आ गया था। मैं बहुत ध्यान से आप सुनिएगा और लोगों को रिकॉर्ड कर सुनेंगे, बहुत अच्छा लगेगा। तो जो बॉस गाड़ी से उतरे थे पहले बाहर आए, राइट? और जो लोग को जो चेन्नई जाना था वो स्क्वाड में बंदर गया। अच्छा, और उसको क्या कहते, पंक्तिबद्धता, राइट? स्क्वायर के बाद स्क्वायर, स्क्वायर के बाद स्क्वायर, स्क्वायर के बाद स्क्वायर गए। हाँ जी। और जब गाड़ी 20 मिनट रुकती थी नॉर्मल 15 मिनट, उस समय तो लगी थी क्योंकि वो स्टॉपेज नहीं है, तो स्टॉपेज को बंद कर दिया गया ना भाई, तो उस चढ़ने में टाइम लगे, उन्होंने स्क्वायर के बाद स्क्वायर, स्क्वायर के बाद स्क्वायर करके जाना शुरू कर दिया, ठीक है? मैंने अचानक मेरी मानसिकता समझी, या मेरी सोचने का तरीका समझा कि हाँ यार, स्क्वायर का मतलब है कि साले तेरी औकात यही है। माइंड योर बिजनेस बोलते हैं ना वर्ड, एंड दैट इज द स्क्वायर। और कहते ना, और कहते डोंट क्रॉस योर लिमिट्स, लौट के बुद्धू घर को आए, सही है ना? बोलते ना डोंट क्रॉस योर लिमिट्स का मतलब वो स्क्वायर है। तुम्हारा लिमिट वो स्क्वायर से दूसरा स्क्वायर ही है, तुम बाहर जाओगे तो डंडा खाओगे। इतनी अच्छी चीज है सर वो, स्क्वायर मतलब अपने लिमिटेशंस को बता रहा है। COVID-19 ने लिमिटेशंस को बताया है, घर में टाइम से पहुंचने का, अपने लिमिट में रहने का, बड़ों से आप करके बताने का, और धीरे धीरे लोगों को स्पष्ट रूप से बताने का कि भाई आपका अनुभव क्या है। और सारे नशे छूट गए, मैं नशे में हूँ जो था ना वह उतर गया। कभी खाना मिल जाए तो बहुत है, हाँ? खाना मिल जाए तो बहुत है। कितनी अच्छी है कि धीरे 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 घर के बुद्धू लौट के आए, बोल रहे थे ना,
वही हुआ है। नहीं यार मैं भी जा रहा हूँ बाहर में यार, मेरे फ्रेंड वेट कर रहे थे। निकल गया सब, चर्बी उतर गई, सब उतर गई, सब्जी उतर गई है सर। वो प्याज होता है, प्याज नहीं होता है, छिलके ही होते हैं, छिलते जाओ छिलते जाओ, प्याज की एंटिटी अलग नहीं है। राइट। अब देखिए हमने अपना इंटरव्यू इंग्लिश से स्टार्ट किया, धीरे धीरे भी मातृभाषा में आया कि नहीं है? अरे हमारी मातृभाषा आ गई कि नहीं है? अरे यही COVID-19 की महिमा है। अब COVID-19 को माता कहें या देवता कहें समझ में नहीं आ रहा है, पर लोगों की अच्छी बुद्धि सिखा रहा है, अच्छी अच्छे संस्कारों को फिर से जागृत कर रहा है। सही है ना? क्या ये पक्षियों की आवाजें आ रही हैं आपके उधर से। अगर कौवा है? अब वो कौवा क्या बोल रहा है वो जाना। वो भी पार्टिसिपेट करना चाहता है, वो भी पार्टिसिपेट करना चाहता है। वो अपनी अपनी वो अपनी अपनी भाषा बताना चाहता है कि भैया वो भी अपने क्या बोलते हैं स्मृतियां बताइए जो एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है। राइट। राइट राइट। अब वो तो बोल नहीं सकता, हम तो बोल रहे हैं। वो अपनी भाषा बोल रहा है, उसकी भाषा उसका साथी नहीं, समझेगा। हम अपनी भाषा में बोल रहे हैं, बाकी वो अपना बैकग्राउंड म्यूजिक बजा रहा है। अब बताइए इससे ज्यादा कोई बोल सकता है क्या? नहीं, इससे ज्यादा नहीं हो आप सकता। आप आप आपका एक्सपीरियंस कैसा था? अब मैं पूछता हूँ। हमारा एक्सपीरियंस भी हेलो। अच्छा रहा, बहुत कुछ सीखने को मिला। हाँ अपनी लिमिटेशन मालूम चली, स्ट्रेंथ भी मालूम चली। हाँ और और बहुत से लोगों की मन की बात सुनने का मौका मिला। ना, ये बहुत बड़ी चीज है। ये प्रधानमंत्री की सुनते थे यार, अभी वो थोड़ा बंद हो गया। अभी सब लोग मन की बात बताना शुरू कर रहे हैं। नहीं, वो मन की बात बना के बोलते हैं, पहले तैयार करते हैं, ऐसे थोड़े होती है मन की बात। चलिए, वो प्रधानमंत्री है, वो अपनी मन की बात बता दिए हैं। वो भी इंसान है, अपने मन की बात बताई है भाइयों बहनों मित्रों करके। हमें सब लोग मित्रों के हम लोग भी बता रहे हैं क्या है। उन्होंने जो भी बताया है वो अच्छा ही बताया है, हाँ क्योंकि एक प्रधानमंत्री की तरह से ज्यादा उनके कुछ लिमिटेशंस होते हैं। वो एक परिवार मानते हैं। वो एक परिवार मानते हैं, मित्रों करके स्टार्ट करते थे। सबसे पहले साधन किया उन्होंने। यही तो मैं बोल रहा हूँ, जब लॉकडाउन कर रहे थे लोगों ने सुना नहीं, जब अनलॉक हुआ तो सब लोगों की हवा उड़ने लगी, फिर से लॉकडाउन शुरू कर दिया। राइट। राइट, अभी वार्तालाप का अर्थ मुझे मालूम हुआ आज, कि शांत मन से बैठ के सुनना और कहना। सुनना और कहना। हम लोग वार्तालाप है। सही बात है ये कि हम लोग सुनना और कहना दोनों सीख रहे हैं। राइट। राइट, एक एकलाप सुन, होता है। अच्छा बोलिए, जो पूछना है पूछिए, पहले था, अब आप भी बोलिए, मैं भी सुनता हूँ, आप मैं भी बोलता हूँ, आप भी सुनिए। ये जो चीजें हैं, ये बदलाव है सर, ये अच्छी अच्छा बदलाव है, इसमें आप गलत कैसे कहोगे? राइट। बदलाव हमेशा कुछ सिखा के जाता है।
बदलाव ने हमको बहुत सिखाया है सर। अभी अभी जो बदलाव एंड नहीं हुआ है, मैं बता रहा हूँ आपको, तो इस बदलाव ने ऑप्शन नहीं दिया है। कोई उसका उसको हमने गाइड, वो मैं आपको बता रहा हूँ, बदलाव एंड होता है जब किसी समस्या का एंड होता है, तो हम कहते हैं बदलाव आया, पर ये इसका एंड नहीं है। और कुछ चीजें को वो लाना चाहता है, परिवर्तन है, राइट, बदलाव नहीं है, परिवर्तन है। परिवर्तन है, सही बात है। अब देखिए हिंदी भाषा में हो गया, ये हिंदी भाषा की प्रामुख्यता है कि एक शब्द को जब मैं बदलाव करता हूँ, आपने बहुत अच्छा वर्ड जो है उसको परिवर्तन। अभी इंसान पूरा परिवर्तित नहीं हुआ और है, मोर तुगो, राइट, राइट राइट, मोर टू गो। अभी बंद नहीं हुआ दुकान, COVID-19 का दुकान बंद नहीं हुआ है। देखिए, मैं COVID-19 से हमने शुरू किया और धीरे धीरे बदलाव की तरफ लाए हम लोगों ने। एक सब्जेक्ट पर हम बात करते थे, अभी मल्टीपल सब्जेक्ट से हम लोग बात कर रहे हैं। एक बदलाव, एक एक परिवर्तन है। और एक बात आपने कही, COVID-19 के फायदे हैं, वो पहले ध्यान में नहीं आए थे। आएंगे ये सब COVID-19 जो एक मतलब देवता है या देवी है नहीं मालूम, पर ये परिवर्तित कर रहा है मानवता। राइट, मानवता में परिवर्तन, आदमी को दार्शनिक बना दिया। हाँ, दार्शनिक बना दिया, दार्शनिक बना दिया। जो खाली पैसों की बातें बात करते थे, आप पूछते हैं कैसा है। हाँ, वो दार्शनिक बन गया, वो भी दार्शनिक बना रहा, फर्स्ट फोर साइटन बन गया, फिलासफर नहीं बना वो। अब एक ऐसा नहीं है वो, मैं बता रहा हूँ कि फलाना से खरीदने से क्या फायदा होता है, बच्चे बच्चों बताते थे ना, वो नहीं है अभी। अब उसको लिखना जो है तो कौन से न, कितने हम लोगों ने सीखा है, कितना फायदा, वो लिख नहीं सक रहे हैं क्योंकि इसका अंत नहीं हुआ है। इसका जब अंत होगा तब हम कहेंगे ओवरऑल वी हैव लर्न समथिंग फ्रॉम इट, वी आर लर्निंग, वी आर चेंजिंग एवरी डे, वी आर थिंकिंग एवरी डे। एक्चुअली वी आर शेयरिंग। वी आर शेयरिंग, नहीं थिंक करके ही तो शेयर हो रहा है, पहले वो थिंक ही तो नहीं करते थे हम लोग, सोचते भी नहीं थे ना। थिंक क्या ऑटोमेटिक आता है। हाँ, और पहले हाँ सर, यस, व्हाट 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 आई कैन डू फॉर यू, बस जस्ट सो, यही से ज्यादा बोलते नहीं थे हम लोग। ओके, अभी थिंक क्यों करना पड़ रहा है, हो जाता है, कंसर्न है। द इशू इज अच्छा, ऑफ कंसर्न, या इश्यू ऑफ कंसर्न, वी आर ऑल कंसर्न। वी आर ऑल कंसर्न, तो दिमाग अपने आप चलता है। मैक्सिमम वी आर कंसर्न अबाउट दिस। एक चीज है सर, शेक हैंड नहीं कर सकते, गले नहीं मिल सकते, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा बताइए आप। दिल से बात तो कर सकते हैं। यही हो रहा है, पहले गले मिलते थे, शेक हैंड करते थे, कर चालन करते थे ना हिंदी भाषा, कहाँ है कर चालन, कहाँ है गले मिलना, सिर्फ फोन में बात कर रहे हैं यार। अब जब हम बॉम्बे आएंगे तो बोलेंगे कैसे हैं भाई साहब, कैसे रहेंगे, उनसे एक साथ मिलना है, आयुजा जी से मिलना है, उनके आपसे मिलना है, एक लगेगा मन में, वो लगना जरूरी था, वो लग नहीं रहा है पहले, अच्छा, अभी लग रहा है। ये परिवर्तन है, कुछ नहीं है, राइट, ये परिवर्तन को समझ नहीं पा रहा है आदमी, कि परिवर्तन हुआ है कि
उसे लग रहा है। एक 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 पुराने गाना याद आ रहा है आपको, याद होगा, नास्तिक करके फिल्म था। हेलो, हाँ जी बोलिए। नास्तिक था। हाँ ये नास्तिक वाला अमिताभ बच्चन वाला नहीं, अजीत, अजीत है ना, हाँ अजीत है फिल्म हो गया। वेटरन एक्टर अजीत के हीरोइज्म, हीरो के समय का फिल्म है। हाँ सूरज न बदला, चांद न बदला, ना बदला रे आसमान, कितना बदल गया इंसान। गाना सुना आपने सुना सुना, नास्तिक? ब्लैक एंड व्हाइट मूवी थी। ब्लैक एंड व्हाइट मूवी है ये। वो गाना आज के परिप्रेक्ष्य में सेट होता है। अभी तो ये भी बोल सकता है कितना बदल गया भगवान। अरे वही भगवान, भगवान ही नहीं है यार, भगवान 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 ने भगवान। अब देखिए एक बहुत अच्छा पॉइंट आप बताइए, कोई भी ऐसा उत्सव आज हो रहा है कि लोग, हम लोग भगवान को दे सक रहे हैं? गुड़ी पड़वा नहीं कर पाए, श्री नवनवमी नहीं कर पाए, कृष्ण जन्माष्टमी नहीं कर पाए, गुरु नानक जयंती नहीं कर पाए, ईस्टर नहीं कर पाए, गुड फ्राइडे नहीं कर पाए, चर्च पूरा बंद था, दुकान मंदिर पूरा बंद था, ईद को नहीं कर पाए, मस्जिद बंद था। अब बताइए आप, ये कहाँ आया था? देख देख के उन्होंने अपना दरवाजा बंद कर दिया। हेलो, हाँ एक सुनाता हूँ आपको, हाँ एक एक कहानी सुनाता हूँ 2 लाइन की। हाँ एक आदमी था, वो हमेशा पूजा पाठ करता रहता था, भगवान को बहुत याद करता था। मरने के बाद ऊपर गया तो उसको नरक मिला। तो हाँ उसने भगवान से पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया मेरे साथ। भगवान बोले कि तेरे को दुनिया में भेजा था मजा करने के लिए, उन्हें ना खुद कुछ चैन से रहा ना मुझे रहने दिया। ये एक ये के बाद दूसरी चीज, उसका एक दूसरा एक पार्ट है, मैं बता रहा हूँ। हमें हमेशा याद रहना चाहिए, कबीर दास जो थे, इधर हिंदू जो को भी फटारते थे और उधर मुस्लिम को भी फटारते थे, फटकार देते थे ना। इसका मतलब ये नहीं था कि वो नास्तिक थे। अब त्योहार आया, लाइन लगा के बैठे हुए हैं, शिवरात्रि आया, शिवरात्रि वो हम लोग नहीं कर पाए, हर हर महादेव दूध डाल दिए, ये डाल दिए, रामनवमी आ गए, घंटा घंटी मार दिए, बोल दिए ये भगवान रामचंद्र की शादी करा दिए, विनायक चौथी है, ये पंडाल लगा दिए, वहां उनका नाम, ये जो चीज हो रहा था ना उसके थोड़ा भी कंट्रोल में आ गया है। खुद जियो, दूसरों को जीने दो, अंत आत्मा ही परमात्मा है। बताइए इतने इतने एक कितने त्योहार हुए हैं इस साल, एक भी त्योहार ठीक से नहीं हो पाया ना, नहीं हो पाए और किसी को क्यों? लगता भी नहीं है, अफसोस भी नहीं है। ठीक है, अफसोस है कि वो जब तक अफसोस नहीं करेगा ये कोविड-19 चलता रहेगा, कोविड-19 चलता रहेगा, मैं बता रहा हूँ आपको। ये एक कहर है जिसको भगवान ने 100 साल में एक बार हर चीज के कहर लाता है। 1720 में हुआ, 1820 में हुआ, 1920 में हुआ, 2020 में हुआ, याद रखिए आप। आफ्टर 100 ईयर्स देर इज ए पेंडेमिक, राइट? राइट यानी 100 साल पर एक नए रूप में सृष्टि बन रही है। इट इज ए सर्कल विच इज गोइंग ऑन विद इंस्ट्रक्शंस ऑफ गॉड।
चाइना ने बनाया या ताइवान ने बनाया या इंडिया ने बनाया, नहीं है, पूरे देश पूरा विश्व हिला के रखा है इसने, राइट। सबको उखाड़ दिया। सबको नहीं, जड़ के साथ उखाड़ दिया। आपसे मैंने एक सवाल जड़ पूछा जड़ था, हाँ कंपनी का फ्यूचर कैसे लगता है, तो आपने अनिश्चित था, उसका जवाब दिया अनिश्चित था, और सही जी जवाब हाँ। वही है। अभी आया ना आपको, अनएक्सपेक्टेड है, झूठ क्यों बोलूँ यार मैं, काहे की गलती, काहे की गलतियां क्या क्यों बोलूँ मैं, आंकड़ा अनएक्सपेक्टेड है, जो मेरे हाथ में नहीं है, जो आपके हाथ में नहीं है या किसी के हाथ में नहीं है, वो अनएक्सपेक्टेड ही होता है, राइट। राइट जो आपके हाथ में है, COVID-19 बॉम्बे में आपके हाथ में है, नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है, तो उसको क्या कहेंगे, अनएक्सपेक्टेड कहेंगे, कोविड को पकड़ के आप तो कहीं जला के नहीं डाल कर सकोगे ना, एनकाउंटर तो नहीं करे, जैसे अभी का जैसे आज हुआ था दुबे का हो गया। यूपी में, वो अपने हाथ में एनकाउंटर कर दिया, इसको एनकाउंटर करोगे तो COVID-19 को, नहीं कर सकते ना, इसका एनकाउंटर नहीं है, ये आमना सामना है, खुद आमना से, खुद सामना, से आमना सामना है। एक यस, एक अदृश्य शक्ति से एक मानव शक्ति का प्रयोग है, देखिए आप, एक अदृश्य शक्ति है सर ये, राइट। राइट। अदृश्य शक्ति के साथ एक मानव शक्ति प्रयोग कर रहा है, विनाश या परिवर्तन, जीत विजय या पराजय, जीतने की कोशिश करने की लालसा जो है मानव की है, हारने की नहीं है, ये बहुत ही लंबा टॉपिक है, बिल्कुल वो आपके पूछने से या मेरे कहने से नहीं होता है। जब मेरे कहने से ताली आप भी नहीं पीट सकते हैं, आपके कहने से मैं ताली भी नहीं पीट सकता, क्योंकि दोनों का अनुभव एक ही अनुभव है कि भाई साहब सुरक्षित रहें, सोशल डिस्टेंसिंग का या फिजिकल डिस्टेंसिंग का हम लोग कामयाब भी करें, मास्क पहने, सैनिटाइजर से हाथ धोएं, ठीक है, जी। और घर में अपने परिवार के साथ सुरक्षित रहें, बस कुछ भी नहीं है, मैंने गलत तो नहीं कहा, आसान नहीं, इतना आसान है। से देखा, और जिस दिन वो सोचना शुरू कर देगा उस दिन वो फिल्म देखने नहीं जाएगा, बच्चे ही उसके एंटरटेनमेंट है, वो कंपेयर कर पाएगा कि सही एंटरटेनमेंट क्या है? एंटरप्राइज मैं आपको बता रहा हूं, जब कोविड से पहले सब लोग एक एक जगह घूमते थे, पिता एक तरफ घूम रहा है, माँ एक तरफ घूम रही है, बेटा एक तरफ घूम रहा है, बेटी एक तरफ घूम रही है, जब लॉकडाउन प्रारंभ हुआ ना तो पहले घर में रह के कैसे जीना सीख लिए मैं, बहुत राइट। चेंज आया है, हाँ बहुत चेंज आया है। बहुत, मैं आपको पूछ लीजिए, माँ को पता नहीं था जब वो बाहर थी कि बेटे को अच्छा सा स्वीट बनाना उसको क्या चाहिए, अभी COVID-19 ने सिखा दिया है, लॉकडाउन में बैठे तो आप बेटा तुमको क्या बनाना, तो पकौड़ी को माँ पकौड़ी बना तो पकौड़े खा रहा है, कलाकंद बेटी पूछे तो कलाकंद बना रहा है,
पति पत्नी को काफी दे रहा है, पत्नी बीवी को काफी दे रही है। ये जो चीजें था ना फैमिली करके, ये एक बहुत बड़ा चेंज है। अब उस चेंज को हमें बदलना है, उसको ऐसे ही अपने जीवन में लाना है। बहुत बड़ा इंटरव्यू हुआ है आज, आपने मेरा इंटरव्यू नहीं लिया है, हम दोनों ने वार्तालाप किया, चर्चा नाम की है। हाँ चेंज करूंगा उसका, दो पार्ट्स में करूंगा, पहले कंपनी का इंटरव्यू, दूसरा COVID-19 पर वार्तालाप। COVID-19 वार्ता, वो पहले COVID-19 का वार्तालाप। हाँ COVID-19 वार्ता, कितने मिनट हो गए सर अभी तक? 1 मिनट देखता हूँ, मेरे हिसाब से 70 मिनट हुए हैं, 70, 80 मिनट। अब देखिए 1.5 घंटे का वार्तालाप कभी आपने जिंदगी में नहीं किया होगा। इंटरव्यू तो 5 मिनट का था। बस वो 5 मिनट कुछ भी नहीं है सर, दैट इज आर्टिफिशियल, दिस इज फैक्ट, राइट? मैं आपको भेजता हूँ। ये फैक्ट है, वो है, ये है, ये रिएक्ट, वो फैक्ट था, वो आर्टिफिशियल है, ये रियलिटी है। ये शेयरिंग है, ये शेयरिंग है। मैं नेट पे भी डालता इंटर, हूँ, हाँ नेट पे भी डालता हूँ, चैनल पे भी डालता हूँ। बोल दीजिए, जल्द डाल दीजिए, डाल दीजिए। आपका एक फोटो भेजिए ना। सुना फोटो, ये क्यों सा पासपोर्ट साइज है? अभी भेज देता हूँ, बड़ा भेजिए, आप भी भेज देता हूँ। चलिए मैं आधे बहुत, घंटे में लोड कर देता हूँ, राइट राइट राइट, लिंक कर दीजिएगा, ठीक है, आधे घंटे में भेजता हूँ। राइट सर, राइट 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 राइट, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, थैंक यू, एंजॉय। फोन है, नहीं, ये भी याद है कि भैया जब भी मन लगे मैं आपको फोन करता रहूंगा, आप मुझको फोन करते रहिएगा। जरूर, बस सर, ये थैंक यू अभी एंड नहीं होना चाहिए। थैंक यू। क्या हम लोग मार्केटिंग वाले आदमी है ना, तो जरूर से आ जाता है। आ जाता है, यही सबसे बड़ी चीज है। एक छोटा सा जोक है, हाँ दो कॉरपोरेट, ये जोक के बाद बता रहा, कि हाँ COVID-19 से पहले, COVID-19 के बाद, जी, COVID-19 से पहले कोर्ट चलते थे, जो अच्छा, कोर्ट्स हैं, मुकदमा वाला कोर्ट जो होता है वो चलता था, एक फैमिली कोर्ट था। हाँ मार्च 23 तारीख को एक केस हुआ था, अच्छा, मियाँ, एक मियाँ बीवी दोनों के दोनों कोर्ट गए, दोनों को चाहिए म्यूचुअल डाइवोर्स। बीवी से पूछे क्या है कि आप डाइवोर्स क्यों लेना चाहते हैं, ये बीवी दारू वारू पीता है, क्या करता है? पर इसमें कोई बुरी आदत नहीं है, ये मार्केटिंग आदमी है, हमेशा बोलता है व्हाट आई कैन डू फॉर यू, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, व्हाट आई कैन डू फॉर यू, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है उसको। ग्रह ग्रह गृहस्थी का कोई अता पता नहीं है। अच्छा, अब मैं उसको डाइवर्स करना चाहती हूँ। अब कोविड अनलॉक के बाद कुछ कोर्स, कुछ फैमिली कोर्स चलना शुरू हो गए, दोनों काउंसिल, दोनों को काउंसलिंग में बुलाया गया। ये एक यथार्थ कथा है, ये हमारे गांव में हुआ था, अच्छा जी, विजयवाड़ा में घटना बता रहा हूँ। गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, व्हाट आई कैन डू फॉर यू, आर्टिफिशियल पूछता था, इससे क्या कामना कर रहा, उसको ग्रह गृहस्थी पता नहीं। जब कोर्ट का केस चल रहा है, उसके बाद काउंसलिंग को बुला गया अनलॉक 1 के समय, मतलब कितना गैप आया, 3 महीने के बाद। मुझे, आप लोग डाइवर्स लेना चाहते हैं, क्या चक्कर है बताइए। तो बीवी ने कहा या किसने कहा, डाइवर्स तो जिंदगी भर हम नहीं लेंगे, अब एक दूसरे को समझ रहे हैं। अच्छा, एक दूसरे को समझ रहे हैं, एक दूसरे को हम एक दूसरे की इज्जत कर रहे हैं। और मैंने
जो उस समय कहता व्हाट आई कैन डू फॉर यू, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग जो बोलता था वो बकवास मुझे अभी समझ रहा है। मैं इसके साथ ही जीना चाहता हूँ। आई एम कमिंग आउट ऑफ द फोर्थ एंड टेकिंग माई वाइफ, देर इज नो डाइवर्स। देखिए बदलाव है, परिवर्तन, एक दूसरे को समझना। समझने की जो प्रक्रिया है COVID-19 ने सिखा दी, राइट? बहुत लाभ हुआ है उसका। हाँ, लाभ हुआ है बहुत उसका, बहुत लाभ है, बहुत लाभ है, घाटा नहीं है सर। एक चीज मैं आपको बता रहा हूं, पैसे होने से समय सब लोग आते हैं। अब COVID-19 में ये है कि बचे हुए पैसे को कैसे अपने आप को यूज करना है सिखाया सिर्फ COVID-19 में, मालूम? सही बात, जितना है उससे हम लोग को कैसे उपयोग हम कर सकते हैं ना, परिवर्तन। नहीं यार क्या करेंगे यार, नहीं मिलेगा तो कहीं से पैसा लाएंगे या थाना से उठा लेंगे या कहीं से घूस लाएंगे। अब तो घूस के लिए पैसा भी तो नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि नहीं, जितना पैसा हमने अभी तक कमाया है उसको किस तरह से प्रयोग किया जाए, उपयोग किया जाए, ये सिखाया है COVID-19। सही कह रहे हैं। घर जाइए, आलू का दाम पति को नहीं मालूम है, आलू का दाम बीवी को मालूम है। आप दोनों को मालूम है कि आलू का दाम क्या है। ये जो है ना इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक को सिखाया COVID-19 ने, पर्सनालिटी डेवलपमेंट को दिखाया COVID-19 ने। COVID-19 ने खुद को समझने नहीं दिया, खुद को समझने की एक क्या बोलते हैं ना, अकल दी है। नहीं, इसको हम कहा जाए सेल्फ असेसमेंट। COVID-19 हैज टॉट अस सेल्फ असेसमेंट। कहाँ टाइम था यह सेल्फ असेसमेंट के लिए, कहाँ दौड़ते थे ना, वहां जाते थे, यहाँ जाते थे, यहाँ मरते थे, वहां जाते थे, राइट? सेल्फ असेसमेंट का टाइम कहाँ था हम लोग के पास? हाँ, भाई साहब सही बात है, टाइम था नहीं था ना? बॉस ने बुलाया है, बॉस के छोटे बॉस ने बुलाया, बड़े बॉस ने बुलाया, मिनिस्टर ने बुलाया, ये पुलिस वाले ने बुलाया, जज ने बुलाया, कोर्ट ने बुलाया, यही है। और हमें अपने आप को सेल्फ असेसमेंट करने का समय, उस समय कहाँ था? अभी तो सेल्फ असेसमेंट हम लोग कर रहे हैं, खुद को पहचान कर खुद में हो अपने हुए कुछ खोटों को बदलने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग। पूरे नहीं हुए, अभी परिपक्वता नहीं आई, अभी कुछ टाइम और लगेगा।